ऐसा फ्लफी ढोकला बनाने के लिए मेरी रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखिए। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल रेडी फूडी। तो मैं आज आपके सामने फिर एक नई वीडियो के साथ आई हूँ जो कि है खमन ढोकला की, जो कि एक गुजराती डिश है और जिसको लोग बहुत पसंद करते हैं। ऑल ओवर द इंडिया इस डिश को बहुत पसंद किया जाता है और लोग स्नैक टाइम पे इसको खाते हैं। तो चलिए मैं आज आपको बहुत ही आसान और बहुत ही लजीज तरीके की खमन ढोकले की रेसिपी बताने वाली हूँ। खमन ढोकले के लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए, सबसे पहले आपको मैं वो बता देती हूँ। तो इसके लिए हमने यहाँ पे 2 कटोरी बेसन लिया है। 2 कटोरी बेसन के लिए मैंने यहाँ पे 1 कटोरी दही लिया है, जो कि बिल्कुल आपको आधा लेना है। मतलब जितना भी आप बेसन लेंगे उसका बिल्कुल आधा आपको दही लेना है। इसके बाद जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो हमारा सूजी है। सूजी मैंने 1 बड़ा चम्मच लिया है। इसके साथ आधा छोटा चम्मच सोडा लिया है, बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा हमको जो फर्मेंट करने के लिए ढोकले को काम आएगा। इसके साथ हमने हरी मिर्च ली है, 3-4 काटी हुई हैं बारीक। उसके बाद जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हमारा है वो है अदरक का पेस्ट। अदरवाइज़ आप अदरक कूट के भी डाल सकते हैं। 1 चम्मच मैंने यहाँ पे तेल लिया है और साथ साथ नमक एज पर टेस्ट आपको लेना है। ये तो सारे इंग्रेडिएंट्स ढोकला के लिए हो गए हैं। इसके बाद मैं आपको शुगर सिरप के इंग्रेडिएंट्स बताती हूँ। शुगर सिरप के लिए हमें सबसे पहले जो चाहिए वो है कड़ी पत्ता। तो यहाँ मैंने 8-10 पत्ते कड़ी पत्ता ले लिया है। इसके साथ साथ 3-4 मैंने हरी मिर्च बीच से 2 पार्ट उसके कर लिए हैं, वो ली हैं। इसके साथ साथ आधा चम्मच हींग पाउडर लिया है और आधा चम्मच मैंने नमक लिया है। साथ साथ 2 चम्मच चीनी ली है। फिर हमने टेम्परिंग के लिए 2 चीज़ें लेनी है। एक मस्टर्ड सीड ली है और साथ साथ मैंने हरा धनिया लिया है, जो कि हमें गार्निशिंग में काम आएगा। हमें एक बोल ले लेना है और जो हमने इसमें बेसन जो लिया है उस बेसन को बोल में डाल देंगे। बेसन को आपको अच्छे से छन्नी से छान लेना है ताकि इसमें लम्प्स ना पड़े। बेसन ले लिया है। अब हमारे पास जो हमने सूजी ली थी, तो सूजी को हम अपने बेसन में अच्छे से मिला लेंगे। तो इसको अच्छे से आराम से आपने मिला लेना है। और इसके बाद जो हमने दही लिया था, तो दही इसमें मिलाना है। तो दही को डाल के आपको इसको धीरे धीरे, ताकि लम्प्स इसमें ना पड़े, गुठलियाँ ना पड़े, इस तरह से आपको स्मूथ बैटर बनाना है। तो धीरे धीरे हल्के हाथों से इसको हम मिला लेंगे। ये देखिए मैं बिल्कुल हल्के हाथों से इसको कर रही हूँ और एकदम स्मूथ पेस्ट ये बनता जा रहा है। इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं बन रही हैं। इसी तरह से आपको ये बनाना है। तो धीरे धीरे करके इसका एक बैटर बना लेंगे हम। ये हमारा ऑलमोस्ट बन गया है। इसको इस तरह से 1 साइड में आपको मिलाना है, दोनों साइड में नहीं मिलाना है, वरना इसका फर्मेंटेशन ख़राब हो जाएगा। ये खमीर अच्छा नहीं बनेगा इसमें। तो ये देखिए एक अच्छा पेस्ट इसका बन गया है। अच्छे से मैंने इसको मिला दिया है। हमारा ये ऑलमोस्ट तैयार हो गया है। ये देखिए थोड़ा सा ये थिक है बैटर। तो अगर ऐसी थिकनेस आती है तो आपको इसमें थोड़ा सा पानी मिलाना पड़ेगा। तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ले लिया है। अब ये देखिए हमारा एक अच्छा स्मूथ बैटर बन चुका है ये। तो इसमें हम अब अपने जो आगे हमने इंग्रेडिएंट्स हमने रखे हुए थे वो अब इसमें एक एक करके हमें मिलाने हैं। अब हमारा जो इंग्रेडिएंट हमने लिया था, मिर्ची, हरी मिर्च हमने ली थी, वो हमें डाल लेनी है। और इसके साथ साथ जो हमने अदरक लिया हुआ था कुटा हुआ, तो वो हमें डालना है। इसके लिए आप अदरक का पेस्ट भी ले सकते हैं अगर आपके पास अवेलेबल है। इसके साथ साथ जो नमक हमने लिया है आप अपने स्वादानुसार उसको ले लीजिएगा। तो मैंने ये डाल लिया है नमक भी और अच्छे से इसको पेस्ट में मिला देंगे। साथ साथ जो हमारे पास ऑयल भी है, ये देखिए पहले मिला के इसको अच्छे से, और जो ऑयल है वो भी आपको डाल देना है इसमें। ऑयल डालने के बाद इसको और अच्छे से मिला देना है। एक साइड में ही आपको घुमाते रहना है इसको, 2 साइड में मत करना, नहीं तो इसमें जो फर्मेंटेशन है, खमीर है, वो नहीं बन पाएगा ढंग से। ये देखिए अच्छे से फुला फुला दिख भी रहा है इसमें, फर्मेंटेशन थोड़ी थोड़ी बनने लगी है। इसके बाद जो हमारा अगला इंग्रेडिएंट है, ये देखिए बन गया है। इसमें अब हम अपना जो हमने बेकिंग सोडा लिया था वो हम मिला देंगे, जिससे इसमें और भी अच्छा फर्मेंटेशन हो जाए। तो इसको थोड़ी देर तक हमें इसी तरह 1 साइड में मिलाना है। बेकिंग सोडे डालने के बाद हमें इसको 1 साइड में, एक तरफ में आपको
अच्छे से मिला लेना है ताकि इसमें अच्छे से फर्मेंटेशन बन जाए, इसमें खमीर अच्छा बन जाए और ये फूल जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, ये अच्छे से मैंने मिला दिया है इसको और ये एकदम अब रेडी हो गया है और फूल भी गया है थोड़ा सा। ये देखिए आपको फूला फूला दिख भी रहा होगा इसमें बहुत अच्छे से। तो हमारा बैटर अब रेडी हो चुका है, तो हम अब इसके एक साइड रख देते हैं और ट्रे एक लेके जिसमें हमें इसको पकाना है, तो वो ट्रे ले लेंगे बेकिंग के लिए, उसमें ऑयलिंग कर लेंगे। यहाँ मैंने ऑयलिंग कर दी है इसमें। इसके बाद जो हमारा बैटर है उसको हम इसमें पोर कर देंगे। तो बैटर को इसमें पोर करके और फिर मैं माइक्रोवेव में इसको रखने वाली हूँ। तो सारा बैटर डाल के इसको माइक्रोवेव में रख देना है। ये मैंने माइक्रोवेव में रख दिया है इसको माइक्रोवेव में 5 मिनट के लिए आपको माइक्रो पे सेट करना है। तो मैंने यहाँ 5 मिनट का टाइमर सेट कर दिया है और इसको हम पकने के लिए छोड़ देंगे। जब तक हमारा ढोकला पक रहा है उस बीच में हम शुगर सिरप बना लेते हैं। तो शुगर सिरप के लिए हमने यहाँ पे एक पैन ले लिया है जिसमें 1 चम्मच मैंने तेल डाल दिया है। इसको गरम करना है आपको। और जैसे ये देखिए तेल गरम हो गया है हमारा। अब इसमें जो हमने मस्टर्ड सीड्स जो लिए थे, सरसों दाना भी उसको बोलते हैं, तो वो हमें इसमें डाल देना है। तो सरसों दाना जैसे ही हमारा पकेगा तुरंत हमें हींग डाल देना है। जो हमने हींग पाउडर बताया था मैंने आपको शुरुआत में, वो डाल देना है। इसके बाद हमने हरी मिर्च जो ली थी हमें वो इसमें डालनी होगी। ये हमारा देखिए पक चुका है अच्छे से, हींग भी अच्छे से पक गई है। तो हरी मिर्ची जो हमने कटी हुई ली थी वो हम इसमें डाल देंगे। इसमें बहुत अच्छी खुशबू भी उठती है। ये साथ साथ में आपने इसमें करी लीव्स जो हमने ली थी, कड़ी पत्ता, वो भी डाल देंगे और इसको थोड़ा सा चलाएंगे। ये हमारा शुगर सिरप बहुत टेस्टी लगता है और बहुत ही अच्छा इसमें अरोमा डाल देता है हमारे ढोकले में। तो मेन जो टेक्सचर आता है हमारे ढोकले में शुगर सिरप से ही आता है। ये हमारे जो करी लीव्स वगैरह है सब पक चुके हैं। तो इसमें हम 1.5 कप पानी डाल देंगे। इसमें पानी मिला दिया है और इसको अब हमें मिला देना है। और इसके बाद हमने जो 2 अपने इंग्रेडिएंट और बचे हुए हैं वो इसमें डाल देने हैं। जो शुगर 2 चम्मच लिया था वो भी इसमें मिला देंगे। तो ये मैंने शुगर इसमें डाल दी है और साथ में ये सॉल्ट भी डाल दिया। इनको अच्छे से मिलाएंगे और एक उबाल आने के लिए इसको छोड़ देंगे। ये पानी में उबाल आ चुका है, तो इसको अब हम गैस को थोड़ा सा इसको हिला के गैस को बंद कर देंगे और शुगर सिरप को ठंडा होने के लिए एक साइड रख देंगे। 5 मिनट हो गए हैं, हमारा ढोकला रेडी हो गया है। ये फूला हुआ भी लग रहा है इसमें। इसको हम बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से फर्मेंट हुआ और इसने अपने किनारे भी छोड़ दिए हैं। इसमें हम एक नाइफ़ की हेल्प से देख लेंगे कि ये पका है कि नहीं। देखिए ये बिल्कुल क्लीन है नाइफ़, चाकू या किसी भी चम्मच से आप देख सकते हैं और एकदम साफ़ रहे तो मतलब हमारा ढोकला अच्छे से पका है। अब मैं इसके पीसेस कट कर रही हूँ। तो इसको आप जैसे भी चाहें वैसे पीसेस में कट कर सकते हैं। तो ये देखिए कितने अच्छे से ये कट जा रहा है एकदम, और दिखने में तो बहुत ही अच्छा और यमी लग रहा है। तो इस तरह से मैंने सारे पीसेस काट दिए हैं। तो इसको मैं आपको प्लेट में रख के दिखाती हूँ कि किस तरह का ये बना है। ये आप देख सकते हैं कितना फ्लफी है और बहुत ही अच्छे से पका हुआ है। इसके आप बैक साइड भी जैसे देखेंगे, ये देखिए बहुत अच्छे से फर्मेंट हुआ था तभी ये एकदम अच्छे से फूला है। अब इसमें हमने शुगर सिरप जो बनाया था, तो ये देखिए धनिया इसमें मैंने अब डाल दिया है जिससे इसका लुक एकदम बदल जाएगा और आपको देख के इसको खाने का दिल करेगा। तो ये बहुत ही यम्मी ढोकला बन गया है। तो अब मैं आपको इसकी प्लेटिंग करके दिखा देती हूँ। तो आप देखिए ये कितना अच्छा लग रहा है, बहुत ही फ्लफी और बहुत ही सॉफ्ट बना है ये। तो आपने देखा फ्रेंड्स कि मैंने आपको कितना इजी तरीके से खमन ढोकला बनाना बताया, जो कि बहुत आसान है। तो अगर आपको ये पसंद आया हो तो मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब और लाइक करिए और कमेंट में ज़रूर बताइए आपको कैसा लगा।